बहुत सारे जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं, बिगिनर्स होते हैं, वो ये सोचकर यूट्यूब पर आते हैं कि हम बहुत ही तगड़ा अच्छा कंटेंट बनाएंगे। तो इसी वजह से वो महंगे महंगे कैमरास बाय करते हैं एंड फोन परचेज करते हैं। लेकिन इतना कुछ परचेज करने के बाद भी वो कुछ चीजें होती हैं जिसकी वजह से वीडियोस आपकी जो आप सोच कर आए थे उस टाइप से नहीं बना पाते। और वो क्या चीज है, वो है साउंड इफेक्ट्स। जी हाँ गाइस, साउंड इफेक्ट जो है ना वो आपकी वीडियो का लेवल यहाँ से लेके यहाँ तक पहुंचा सकता है। आपकी वीडियो बोरिंग से इंटरेस्टिंग बना सकता है और इंटरेस्टिंग से बोरिंग बना सकता है। तो भाई मेरे पास कुछ कलेक्शन है साउंड इफेक्ट्स की और मैं चाहता हूँ वो कलेक्शन आपके साथ शेयर करूँ ताकि जो आपकी प्रॉब्लम है उसको थोड़ा हेल्प मिल जाए आपको। तो भाई इस वीडियो में मैं आपको साउंड इफेक्ट का पूरा पैकेज देने वाला हूँ, या आपको मैं डिस्क्रिप्शन के लिंक में दे दूंगा, आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। वहां से जाकर आप क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं एंड अपनी वीडियोस में उन साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हैं। बिल्कुल नॉन कॉपीराइट है, कोई भी कॉपीराइट आपको अपनी वीडियो पे नहीं आएगा। मैंने जो साउंड इफेक्ट का पैकेज बनाया, ये जो साउंड इफेक्ट्स है मोस्टली यूट्यूबर्स अपनी वीडियोस में यूज करते हैं, मैं भी यूज करता हूँ, बहुत सारे यूट्यूबर्स यूज करते हैं। तो आप भी उन साउंड इफेक्ट को अपनी वीडियोस में यूज कर सकते हो। मैंने इसी वीडियो में साउंड इफेक्ट्स दिए हैं, आप चाहो तो स्किप करके आगे सुन भी सकते हो। एंड मैंने हर साउंड इफेक्ट के बीच में एक एक सेकंड का गैप रखा है ताकि आप उन्हें ट्रिम करके अपनी वीडियोस में यूज कर सको जहां पर आपको जिस साउंड इफेक्ट का यूज हो। एक और बात, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी और साउंड इफेक्ट अच्छे लगे तो कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब कर देना। वीडियो ज्यादा लंबी ना करते हुए चलते हैं साउंड इफेक्ट्स पे।